الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. صل عليه، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم ومحترم ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں آپ کا سوال پروگرام کی وساطت سے سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے حوالے سے گفتگو کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور آپ سب کو اللہ رب العزت اس کووڈ سے محفوظ اور مامون رکھے. آمین ثم آمین. معزز ناظرین، گزشتہ ہفتے کو ہم نے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے چند باتیں کہ سیرت یعنی کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ، آپ کی زندگی کا مطالعہ کیوں ضروری ہے، اور پھر آپ کی اسوہ پہ چلنا کیوں امپورٹنٹ ہے، اس پہ ہم نے گفتگو کی تھی. اور اس کے اندر میں نے ایک بات عرض کی تھی کہ سارے انبیاء اور رسل، آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آقا کائنات امام الانبیاء خاتم النبیین تک جتنے بھی انبیاء اور رسل آئے ہیں، ان سب کی تعلیمات، ان سب کے پیغامات کے اندر پانچ باتیں جو ہیں وہ مشترک رہی ہیں، یعنی کہ ایک جیسی رہی ہیں. وہ باتیں جو آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا کے اندر اپنی امت کو، لوگوں کو، ماننے والوں کو بتائیں، وہی باتیں آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے انہی باتوں کا تذکرہ کیا، وہی باتیں اللہ نے قرآن مجید کے اندر بیان کیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب یہاں پہ انبیاء اور رسل دنیا سے چلے جاتے، تو ان کے ماننے والے آہستہ آہستہ اس دین کو، اس مذہب کو، اس کے اندر تبدیلیاں کر دیتے، من مانی چیزیں شامل کر لیتے، اور پھر تحریفات ہو جاتی. قرآن مجید جس کو بڑے ہی واشگاف الفاظ میں بیان کرتا ہے، وہ پانچ جو مشترک نکات تھے سارے انبیاء اور رسولوں کے، ان پہ ہماری گفتگو جو تھی وہ اس کا اختتام ہوا تھا. آج وہ پانچ باتیں، اور پھر ہم انشاءاللہ آنے والے دنوں میں، کیونکہ ربیع الاول کی آمد ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا کے اندر مبعوث فرمایا، آپ دنیا کے اندر تشریف لائے. اور یہ وہ مہینہ ہے کہ ہم سارے جانتے ہیں کہ جس میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے، آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے مختلف گوشوں پہ گفتگو ہوتی ہے. تو ہم ذرا اس پہ تھوڑی ڈیٹیل میں جا کر کے آقا کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا، جب آپ کی جب یہاں پہ ولادت باسعادت ہوتی ہے، تو اس وقت ماحول کیسا تھا، اور اس سے پہلے جو ہے عرب کے اندر جو ہیں وہ لوگ جو ہیں ان کے اندر کون کون سے دین پہ عمل کرتے تھے، ان کے مذاہب کیا تھے، اختصار کے ساتھ چند باتیں. اور پھر جب آپ کی آمد ہوتی ہے تو پھر نیریٹو کیسے چینج ہوتا ہے، اور پھر اللہ رب العزت نے جب آپ کو اعلان نبوت کا حکم دیا، آپ نے 40 برس ان کے اندر گزارے، اور اس کے بعد جب آپ نے اعلان کیا تو کیا تبدیلیاں رونما ہوئیں.
और आपकी जो विलादत है वो उसके अंदर जो मुअज्जज़ाती तौर पे जो बातें हुई उनका हम तذکرہ करेंगे। यकीन उनका तذکرہ करना भी बाइस सवाब है कि अल्लाह ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कितने एजाज के साथ कितनी अजमतें देकर इस कायनात के अंदर भेजा है। जैसा कि कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने लक़द मन्नल्लाहु अलल मोमिनीना इज़ बअस फ़ीहिम रसूला इरशाद फरमाकर कि हमने आपको मबऊस फरमाकर मोमिनीन पे जो ईमान लाए उन पे एहसान किया है। ये अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद के अक्सर जो अल्फाज इस्तेमाल फरमाए हैं, क्या मीनिंग्स हैं इनके। और फिर आका कायनात की जिंदगी मेरे और आपके लिए उस आज के माहौल आज के एरा के अंदर जिसमें मैं और आप रह रहे हैं, यकीनन आपकी सारी जिंदगी मेरे और आपके लिए उस्वा है, लेकिन स्पेशली वो पहलू जो आज के दौर के साथ ज्यादा रेलिवेंट है इंशाल्लाह हम उन पे भी गुफ्तगू करेंगे। मोजन नाजरीन, कुरान मजीद व फुरकान हमीद की जो मैंने आया पढ़ी है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अजीजुन अलैहि मा अनितुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन रऊफुर रहीम। ये बहुत बड़ा बड़ी बात कुरान मजीद के अंदर बयान की और आका कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत के साथ, मानने वालों के साथ और ना मानने वालों के साथ, सबके साथ आपकी जो वालिहाना मोहब्बत है, जो आप की के अंदर तड़प है इस उम्मत के लिए, लोगों के लिए, कि लोग अल्लाह रब्बुल इज्जत की खुशनुदी के लिए काम करें, अल्लाह की रहमतें और बरकतें उन पर नाजल हों, यहाँ भी कामयाब और आखरत में कामरान हों, उसका तस्करा किया गया है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाए लकद जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम कि तुम्हारे अंदर ही हमने एक रसूल को मबऊस फरमाया है, अजीजुन अलैहि मा अनितुम फरमाया कि तुम्हारा किसी मुशक्कत में पड़ जाना उन पे ग्रां गुजरता है, कितनी तुमसे मोहब्बत करते हैं, हरीसुन अलैकुम बिल मोमिनीन रऊफ रहीम, तुम्हारे लिए वो अल्लाह ने रऊफ रहीम अल्लाह की सिफात हैं और अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो आप के जाती नाम भी हैं या जाती सिफात हैं रऊफ रहीम उसका तذکرہ करके फरमाया कि ये जो सिफात मेरी हैं मैंने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनका फैजान अता फरमाया है वो भी रऊफ और रहीम है। यानी कि मोमिनीन के लिए आप हर वक्त ये चाहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इनकी बख्शिश करे, हर वक्त आपकी दुआएं करते हैं, हर वक्त अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में सरबसुजूद होकर उम्मत की बख्शिश के लिए अल्लाह से मुनाजात होती हैं। तो ये उसका तذکرہ किया गया, हम उस पर भी आएंगे उसका बैकग्राउंड क्या है, पस मंजर क्या है जब ये आयात मुकद्दसात नाजिल हुई और किस अंदाज में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा से आने वाली उम्मत के लिए दुआएं किया करते थे। मोजन नाजरीन, वो पांच नकात जिन पे हम बात करना चाहते हैं। सबसे पहला नुकता जो मैंने अर्ज किया था, सारे अंबिया की तालीमात में कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने से वाशकाफ अल्फाज में जितने भी मैंने अर्ज कर दिया था कि जितने भी अंबिया का तस्करा हुआ उनके साथ ये सबसे पहली बात यही बयान हुई कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ही इन अंबिया को मबऊस फरमाया है और उनकी बेसत का मकसद सबसे पहली बुनियादी बात लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाना है, तौहीद की दावत है। तो कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ने फरमाया वमा अरसलना मिन कब्लिका मिन रसूल इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि हमने तुमसे पहले या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने भी अंबिया और रसूलों को भेजा है उनकी तरफ यही वही की गई थी। क्या वही थी? इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, यही वही की गई थी कि अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं है, बस तुम लोग मेरी ही बंदगी करो, मेरे सामने ही झुका करो। यानी कि जितने भी अंबिया और रसूल आए सबसे पहला नुकता लोगों को, तो इसका मतलब ये हुआ कि लोग तौहीद के असली पैगाम को भूल चुके थे, यानी कि तौहीद का पैगाम लोगों के जहनों से महव हो चुका था। तब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये आयात मुकद्दसात नाज़िल फरमाई कि लोग जब अंबिया कुछ ऐसा गुजर जाता, नबी और रसूल दुनिया से चले जाते, तो लोग जो है तौहीद के अंदर सबसे पहले जो है उसके अंदर अमेज़िश करते थे, यानी कि अल्लाह की इबादत साथ साथ किसी और को भी शरीक करते थे। वो मुख्तलिफ अंदाज हो सकते हैं, इंशाल्लाह उनका भी हम तज़किरा करेंगे। तो सबसे पहली बुनियादी बात तमाम अंबिया के अंदर ये एक जैसी रही है कि तौहीद की दावत दी जाती थी अल्लाह की वहदानियत की तरफ, कि रब एक है, कायनात का मालिक और खालिक वो है, उसके सामने ही झुका जाए, उससे ही मांगा जाए। जैसा कि हदीस के अंदर हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जब बंदा मोमिन अल्लाह से दुआ करता है और फिर तरीका सिखाया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जब तुम दुआ करो अल्लाह से तो फरमाया कतईयत के साथ दुआ किया करो। क्या माना कतईयत के साथ? फरमाया कि तुम, एक हदीस के अंदर ये अल्फाज हैं कि अल्लाह के रसूल फरमाया ये ना कहा करो अल्लाह अगर तू चाहे तो अता फरमा, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि तुम कहा करो रब्बुल आलमीन तू ही है मुझे अता करने वाला, तू ही है मुझे देने वाला, रब्बुल आलमीन मैं तुझ ही से मांगता हूँ, तू मुझे अता फरमा।
तो रब्बुल आलमीन को खुशी होती है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा रब्बुल आलमीन से दुआ करता है इस कतईयत के साथ कि अल्लाह तू मेरा रब है, तो हदीस के अंदर आता है रब्बुल आलमीन फरिश्तों को कहता है, देखो इस बंदे को मेरे ऊपर कितना यकीन है, कितना ईकान है, कितना ईमान इसका पुख्ता है, इसे मालूम है कि इसकी इल्तिजा, इसकी दुआ मैं सुनने वाला हूँ, इसकी मुश्किलात मैं हल करने वाला हूँ, और इसलिए मुझसे कतईयत के साथ दुआ कर रहा है। और हदीस में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है कि फरिश्तों तुम गवाह हो जाओ, इस बंदा मोमिन ने जो कुछ हमसे मांगा है हमने वो भी अता किया, और एक रवायत में तो यहां तक फरमाया जो नहीं मांगा हमने वो भी उसे अता फरमा दिया। तो रब्बुल आलमीन जो है वो मालिक और खालिक है, सबसे ज्यादा उसे खुशी होती है जब उसकी वहदानियत का इकरार करके बंदा उसके सामने झुके। और एक बात और कुरान मजीद के अंदर जो बयान की गई, मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन देखिए, बाकी जितने गुनाह हैं, जितनी खताएं हैं, गलतियां हैं, वो माफ़ हो सकती हैं, मरने से पहले इंसान तौबा कर ले, फिर क़यामत वाले दिन अल्लाह की बारगाह में पहुंच जाए तो हो सकता है रब्बुल आलमीन गफूर रहीम है, वो माफ़ भी कर सकता है। लेकिन एक गुनाह ऐसा है जिसके बारे में खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाया, इन्नल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिक, फरमाया कि सारे गुनाहों की बख्शिश हो सकती है लेकिन अगर तुमने शिर्क किया होगा तो क़यामत वाले दिन हमारी बारगाह में आओगे तो फिर कोई माफ़ी नहीं है। तो शिर्क वो गुनाह है जिस पे कोई माफ़ी नहीं है। तो हम सबको ये बात जहन नशीन होनी चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत, अल्लाह की इबादत में किसी भी हवाले से किसी को शरीक न किया जाए। तो ये अम्बिया अलैहिस्सलाम की तालीमात के अंदर जो पहला बुनियादी नुकता रहा है वो यही रहा है। फिर उसके बाद दूसरा नुकता कि इबादत जो है वो सिर्फ खालसतन अल्लाह की जाएगी। पहले अल्लाह को इलाह माना जाएगा, वो एक है, उसके साथ कोई शरीक नहीं है, वह वाहदहू ला शरीक है। और फिर उसके बाद फरमाया दूसरी बात कि इबादत सिर्फ और सिर्फ खालसतन अल्लाह की जाएगी। वला कद बअसना फी कुल उम्मति रसूलन अन अबुदुल्लाह, अल्लाह ने फरमाया कि हमने हर उम्मत के अंदर एक रसूल को भेजा और उसके जरिए सबको खबरदार किया, क्या कि अल्लाह की, अन अबुदुल्लाह, कि अल्लाह ही की बंदगी की जाएगी, अतात उसकी की जाएगी, उसके सामने झुका जाएगा, उसकी ही इबादत की जाएगी। मैं और आप हर नमाज के अंदर जब सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं तो हम कहते हैं इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्ताईन, रब्बुल आलमीन हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद मांगते हैं। तो इबादत खालसतन अल्लाह की जाएगी, वो इलाह है। और फिर उसके बाद तीसरा नुकता जो सारे अंबिया और रसूलों की तालीमात के अंदर एक रहा है वो है कि जो भी नबी आया, जो भी रसूल आया, एक ही हुक्म दिया गया कि अतात उनकी की जाए, जो वो कह रहे हैं, जो वो बता रहे हैं। कुरान मजीद के अंदर फरमाया अल्लाह ने समेना व अताना, कि सुनो और फरमाया कि यही ईमान है, हमने सुना और अतात कर ली, यानी कि ये ईमान का आला दर्जा है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये अल्लाह का हुक्म है। और दूसरे मुकाम पर कुरान मजीद के अंदर थोड़ा सा और खोल के बयान किया गया, वमा आताकुम रसूल फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु, अल्लाह फरमा रहे हैं ये रसूल जो तुम्हें दे दें उसे मजबूती से पकड़ लो, मुराद ये है कि अमली तौर पे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की पाबंदी करो, जो फरमा रहे हैं वो कर गुजरो। फंतहु, फरमाया कि जिस बात से मना कर दे, फरमाया उससे रुक जाओ, यही ईमान है। फिर उसके बाद कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाया वमा अरसलना मिर रसूल इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह, फरमाया हमने जो भी रसूल भेजा है इसलिए भेजा कि इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह, फरमाया उसकी अतात की जाए, उसके सामने उसके की अहकामात को, उसकी बातों को सुनकर उन पर अमल पैरा किया जाए। क्यों इल्ला लियुता बिइज़्निल्लाह, फरमाया कि अल्लाह के इज़्न के तहत तुम उसके अतात कर रहे हो, यानी कि ये पैगाम जो है उनका अपना नहीं है, वो अपनी इबादत अपनी तरफ नहीं बुला रहे, तुमसे ये नहीं कह रहे कि हमारी इबादत करो, तुमसे ये कोई उसका कुरान मजीद के अंदर दूसरे मुकाम पे फरमाया कि अंबिया के बारे में नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया और उनके बारे में और सारे अंबिया के बारे में कुरान मजीद के अंदर ये बात वाशगाफ अल्फाज में बयान की कि हम तुमसे किसी बात का मुआवजा नहीं चाहते हैं, हम तो चाहते हैं कि तुम्हारी बख्शिश हो जाए। और यहाँ फरमाया उनकी अतात जो है वो अल्लाह की अतात है, वो जो बता रहे हैं वो अल्लाह का इज़्ज़त और अल्लाह का हुक्म है कि वो अपनी तरफ से कोई बात नहीं बता रहे। जैसा कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया वबा यंतिकवानिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू यूहा, कि वो अपनी मंशा और मर्जी से कुछ नहीं फरमाते, जो कहते हैं वो अल्लाह की वही होती है। मुझे नाज़रीन अम्बिया और रसूलों की पैरवी क्यों की जाए, ये अगला क्वेश्चन हो सकता है, जहन में आ सकता है क्यों उनकी पैरवी की जाए। कुरान मजीद फरमाता है इसलिए उलाइकल्लज़ीन हुदल्लाहु फबिहुदाहु मुक्तदी, अल्लाह फरमाता है कि यही वो लोग हैं जो तुम्हें अल्लाह की तरफ बुला रहे हैं, हिदायत की तरफ बुला रहे हैं, ये अल्लाह की तरफ से हिदायत याफ्ता हैं।
और इन्हीं के रस्ते पे चलो, फबी हुदा हूं मुकतदी, फरमाया उन्हीं के रस्ते पे चलो। और अनदर वर्ड्स इसमें ये बात बयान की जा रही है कि अगर तुम भी हिदायत याफ्ता बनना चाहते हो, तुम भी कामयाब होना चाहते हो, तुम भी अल्लाह की रहमतें समेटना चाहते हो, तुम भी कुर्बत इलाही की लज्जत और हलावत से सरशार होना चाहते हो, तो फरमाया तुम्हें भी इन अंबिया की, रसूलों की तुम्हें इक्तदा करना पड़ेगी, इनकी बातों को मानना पड़ेगा। मिनो आन जिस तरह वो फरमा रहे उसी तरह तुम्हें उनके सामने सरे तस्लीम खम करना होगा, तब अल्लाह की रहमतें आएंगी, तुम भी हिदायत याफ्ता हो जाओगे, तुम्हारे ऊपर भी अल्लाह की रहमतें बरसेंगी। और फिर उसके बाद चौथा नुकता जो है, ये सारे अंबिया और रसूल आए, चौथा इनका नुकता सबके अंदर जो मुश्तरक रहा है वो क्या है कि कुरान मजीद बयान कर रहा है कि तागूत से इज्तनाब, यानी कि हर वो अमल, हर वो काम, यानी कि एक मैं आपको उसका कंप्रिहेंसिव मीनिंग जो बता दूं इसका, वो यूं बनता है कि हर वो अमल, हर वो काम जो मुझे और आपको अल्लाह की रहमत से दूर ले जाए, नबी अलैहिस्सलातो वस्सलाम की सीरत और सुन्नत से दूर ले जाए, जो मुझे और आपको अल्लाह की रहमत से दूर करे, आका कायनात की अताअत से दूर करे, वो तागूत है। वो किसी शक्ल में भी हो सकता है, किसी शक्ल में भी हो सकता है। बसा औकात हमारे यहाँ ये गलतफहमी शायद पाई जाती है, हम समझते हैं तागूत, हम समझते हैं कि सिर्फ वो काम जो है जो गैर मुस्लिम करते हैं या दूसरे लोग करते हैं, नहीं, मैं और आप, हर वो अमल जो अल्लाह और उसके रसूल के अताअत से दूर दूर ले जाए वो तागूत है। कुरान मजीद फरमाता है वलकद बअसना फी कुल्ली उम्मतिर रसूलन अन इबुदुल्लाह वजतनिबुत तागूत, फरमाया कि हर उम्मत में हमने एक रसूल भेज दिया और इसके जरिए सबको खबरदार कर दिया कि अल्लाह की बंदगी करो और तागूत की बंदगी से बचो, यानी कि नमाज के वक्त, अच्छे काम के वक्त, अगर मैं और आप किसी और जगह मसरूफ हैं तो इसका मतलब है हमने उसको प्रेफरेंस दी, उसे तागूत समझा, अल्लाह की बंदगी को हमने छोड़ दिया, तो वो मोमिन के लिए तागूत हो गया, चाहे वो अमल जाहिरन अच्छा हो, कोई हराम अमल ना हो, लेकिन अल्लाह की बंदगी और इबादत को छोड़ दिया है, उस पर तरजीह दी है, तो वो तागूत हो गया। जो उलमा लिखते हैं कि इससे मुराद ये है हर वो अमल जो अल्लाह और उसके रसूल की अताअत से दूर ले जाए, जो मुझे और आपको अल्लाह की रहमत से दूर ले जाए, अल्लाह की ताबे फरमानी से दूर ले जाए, रसूलुल्लाह की अताअत से दूर ले जाए, तो वो क्या है, उसको तागूत कहा जाता है। और फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है यहाँ कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ने इशारतन बातें बयान की हैं कि कौन कौन से वो अमल हैं, मुनाफिकीन का दहा तस्करा किया, वहाँ ये बात बयान की, अन्यतहाकमू इला तागूत वक़्त उमिरू अन यकफुरू भी, फरमाया कि वो अपने मामलात का फैसला करवाने के लिए, हालांकि हकम अल्लाह और उसके रसूल की जात है फैसला फरमाने वाली, यानी कि वो फैसला कर दे तो मुझे और आपको कोई इख्तियार नहीं अपने मामलात में, तो फरमाया लेकिन वो फैसला करवाने के लिए तागूत की तरफ रुजू करते हैं, हालांकि अल्लाह फरमा रहा है कि वक़द उमिरू अन यकफुरू भी, अल्लाह फरमाते हैं हमने तो हुक्म दिया था कि तागूत की बंदगी से, तागूत की बात मानने से, अताअत से तुम्हें मना किया गया था कि तुमने उसकी बंदगी और अताअत नहीं करनी है, मुराद यह है कि तुम्हें जब अल्लाह और उसके रसूल का हुक्म वाज़े तौर पर बयान हो गया तो तुम्हारे लिए इतना ही काफी था।